हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू क्रेजी फूड चैलेंज। वी आर बैक। आज का चैलेंज बिंगो पोटैटो चिप्स, डार्क फैंटेसी चोको पिल्स और किटकैट डिजर्ट डिलाइट नींबूस। आज का चैलेंज तो बहुत सिंपल लग रहा है मेरे को। सिंपल लग रहा है, लेकिन इसमें छोटा एक ट्विस्ट है। आइडिया है कुछ? तो आइडिया नहीं है। थंब क्लोज करके ओनली एक 4 फिंगर से खाना पड़ेगा। ठीक है, कैसा? ऐसा मैं दिखाऊंगा। इससे क्लोज करना पड़ेगा। चलो हाथ दे। बहुत इजी है ना? चलो ट्राई करें। भाई ने आपको जीतने का शौक है। टंग क्लोज करो। कैसा है भाई? फ्री है क्या? थोड़ा तो मुश्किल है। चलो आपको लगेगा चैलेंज। फर्स्ट चैलेंज बिंगो। ओके, बिंगो हॉट चिली पोटैटो चिप्स। ओके, स्टार्ट। रेडी? इतना जल्दी? करेंगे। चलो ओके, रेडी स्टार्ट। गाइस, आर यू रेडी? चलो लेट्स स्टार्ट। सिंपल है। लो भाई। चैलेंज। मैं तो जीत गया भाई। पहले खाओ भाई। क्या खा सुबह खाते क्या भाई? धीरे से भाई। खत्म कर लिया। सो व्हाट इज द सेकंड चैलेंज? मैं तो बिल्कुल रेडी हूँ भाई। भाई पूरा कितना आइटम है? 4। ठीक है।
आज पनिशमेंट भी लगाएंगे। देखेंगे भाई, एक ही हुआ ना, अभी 3 आइटम है। एक एक आइटम का एक एक पॉइंट है। हाँ वही है, अब 2 एक हुआ, अभी 4 है। देखेंगे लीड कोई कौन रहेगा, उसका है वो जीत। ठीक। लास्ट में एक पनिशमेंट भी है। कौन सा? देखेंगे चलो। और 3 है ना, एक ही फिनिश हुआ। अच्छी बात है। ठीक है चलो सेकंड डार्क फैंटेसी बिस्किट्स। चलो फ्रेंड्स, डार्क फैंटेसी चॉकोफिल्स सेकंड आइटम स्टार्ट। रेडी? रेडी। चलो भाई रेडी। जरूर। ठीक है, आप तो मेरा नहीं है, बाहर है। कसम आपका बिस्किट तो भी मैं ही खाना पड़ेगा। 2 पॉइंट्स मेरा, 0 पॉइंट्स बाय का। ये मुंह क्या है? वो 2 आइटम है और 2 आइटम है का। पहले तो मुंह पे वाला खाओ भाई। क्या टाई हो गया तो? टाई टाई 2 तो मैं जीत ही गया। अरे 2 है ना मेरे लिए। टाई मेरे से ट्राई करेंगे, देखेंगे भाई 2 तो जीत गए। चैलेंज नंबर 3 रेडी? रेडी। कौन सा चैलेंज है? पनिशमेंट क्या है? लहसुन पता है ना आपको? अदरक लहसुन ओनली लहसुन, अदरक नहीं। वो कच्चा खाना है, 1 पांच, पूरा नहीं है। उस पे से छोटा छोटा पिज्जा देता है, उसको खाना है। चलो अगर टाई हो गया तो दोनों आधा आधा खाएंगे आपको। डन, मैं तो जरूर खिलाऊंगा आपको। खिला सकते हैं। चलो दूसरा रेडी? 3 किटकैट डिजर्ट डिलाइट चॉकलेट। भाई नीचे रख। ओके स्टार्ट बोलते कि खोलना उसको? ओके चलो रेडी? बोलो स्टार्ट। बहुत आ गया तो आ गया। अरे रामा क्या भाई इतना था? अय्या भाई थोड़ा हेल्प करो ना। ले एक लाऊं रिमोट। अय्यो शिट मैन। अब आ गया। फिनिश। हार गया ना? खाओ भाई, खा के फायदा क्या है? आप ही जीत गए। चलो ये छोड़ दो। थोड़ा
चलो आपके लिए। मेरे लिए नहीं, अपने फ्रेंड्स के लिए। ओके पूरा खाना है, वही चैलेंज ना। चलो देता हो गया, खाना पड़ता है क्यों बोले तो नेक्स्ट का चैलेंज। चलो ऐसा काम है, कैसा ऐसा रखा ऐसा। उसको पलटाओ चॉकलेट। हाँ ऐसा खाओ, ठीक है। अंदर चिप जा रहा। मेरा मुंह नहीं है क्या, मेरे को नहीं चिपकता। बोलिए, हेल्प करूँ फिर? थैंक्स। भाई 3 तो मैं जीत गया। हाँ भाई, और एक लास्ट पॉइंट और लास्ट चैलेंज कौन सा है? मैं तो इसमें तो ट्राई करूंगा डेफिनेटली आपको हराने के लिए। अच्छी बात है। सिंस आई विल ट्राई। ब्रदर रेडी? नींबूस, जूस 7 नींबूस। अभी खोल दे रहा। नहीं नहीं, चलो भाई लास्ट वन, 4th वन ट्राई करूंगा इसमें तो जीतने के लिए आपको, मेरे को हराने के लिए। या एक पॉइंट तो भी चाहिए ना मेरे को। चलो खुदा आपको, आप फ्रेंड्स आई विल ट्राई। चलो स्टार्ट बोल दो आप ही। लेट्स स्टार्ट। हाँ बहुत अच्छा जॉब किया। सॉरी बीच में भूल गया मैं, क्या हो गया? ट्राई करा था। और लहसुन लाऊं? स्वीट के बाद खाना ही पड़ता। चैलेंज तो आप हार गया। सॉरी फ्रेंड्स। हाँ चलो भाई बोलो भाई। आपने चैलेंज मेरे को दिया, आप भी पार्टिसिपेट करें। कितना आइटम है? 4 आइटम। आप तो हार गए, एक तो मैं जीता। नहीं, चैलेंज होने के बाद मैं आपको एक टास्क बोला, पनिशमेंट। वो पनिशमेंट के लिए आप रेडी है? हार गया ना, रेडी? ठीक है। ये लो भाई, एक बिंगो के लिए, एक डार्क फैंटेसी के लिए, एक किटकैट के लिए, और ये वाला 7 अप जूस के लिए, नींबू का। 4। तो बाजू में रखो। कभी खाया आपने ऐसा? नहीं, ये तो फर्स्ट टाइम है। फर्स्ट टाइम। देखो कैसा, कितना अच्छा स्वीट और मज़ा रहता। ये हाथ के लिए भी बहुत अच्छा है। मैं रिता खाए तो जलता। चलो स्टार्ट। ऊपर में अच्छा, मैं खिलाऊं फिर? पेशेंट साहब ने गोलियां खा ली। आता काला बोझा। पानी दे दो भाई।
पानी हो जाए। हाँ नीचे। You've done a good job, भाई। सुपर। चैलेंज तो खत्म। भाई लहसुन का मजा कैसा है? हाँ जल रहा अंदर। देख के नीचे भी जल जाता। हाँ ठीक है, बोलेगा आप कुछ? आप ही बोल दो। If you like our video, please subscribe and share. Like and comment also. Okay, we will meet in shortly another video. Bye.